सामने ये जो बाइक देख सकते हैं, ये सुजुकी 150, इसको इन्होंने मॉडिफाई किया हुआ है। ये इसका इंजन इन्होंने ब्लैक कलर में किया हुआ है पूरा, ठीक है। और काफ़ी सारी मॉडिफिकेशन मुझे इसमें अभी नज़र आ रही हैं, जैसे कि इसके साइड कवर्स को भी इन्होंने कलर किया हुआ है पूरा, ठीक है। स्टिकर्स लगाए हुए हैं और ये रॉयल चैलेंजर इनकी टंकी के ऊपर लिखा हुआ है 7 नंबर, ठीक है। और इसकी जो सीट है वो भी मुझे कैफ़े रेसर से इंस्पायर लग रही है। काफ़ी सारी इसमें मॉडिफिकेशन हुई है, तो इसके ऑनर से हम लोग बात करते हैं और पूछते हैं इसकी मॉडिफिकेशन में कितना खर्चा आया है उनका और क्या अभी वो डिमांड कर रहे हैं इसकी। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो भाई फॉर ओवरऑल बनाई हुई है माशाल्लाह, बहुत अच्छी कन्वर्ट करी है आपने। तो क्या क्या इसमें स्वाइप क्या क्या किया है आपने? इस पे हमने सबसे पहले जो है इसकी जो है वो टंकी और टापों को जो है वो कलर करवाया, ठीक है। और कलर जो है हमने जो भट्टी वाला जो ओरिजिनल कलर होता है सही वो है। करवाया हुआ है। ठीक है। उसके ऊपर इसके स्टिकर्स हैं, जिसमें हमने रॉयल चैलेंजर का जो है वो लोगों का इस्तेमाल किया, जो एक इंडियन ब्रांड है और इसके तरफ से ही बनी हुई है। सही है। तीसरे नंबर पे आ जाए, इसका हमने जो सिलेंसर है अकीरा पोइट का डाला हुआ है, ओरिजिनल सिलेंसर मेड इन ताइवान। और इसके अलावा जो है टायर जो है इसके वो डाले हुए टिम्सन अमेरिकन के। इसके अलावा सीट वगैरह जो है उसकी चेंज की, और जो आगे आप हेडलाइट देखे, हेडलाइट जो है इसकी जो है कैफे रेसर के इंडिकेटर्स कैफे रेसर के। उसके अलावा जो हेडलाइट जो ऊपर जो लगा हुआ है वो भी हमने चेंज किया हुआ। सही है, सही है। तो अभी मतलब टोटल आपका क्या खर्चा है इसको डिफॉल्ट 150 को ऐसे कन्वर्ट? हमारा तकरीबन 150 to 160 जो है इस पे लग चुका है। ठीक है जी। तो अभी आगे कोई और मॉडिफिकेशन करेंगे, इसी हालत में सेल करेंगे? मॉडिफिकेशन तो अब थोड़ी सी रह गई है, लेकिन ये है कि अभी तकरीबन 95% हमने कर लिया, अब हम सेल की तरफ जा रहे हैं। ठीक है। तो क्या क्या प्राइस मांग रहे हैं इसके? हम इसकी जो है 190 जो आस्किंग, इसमें कमी पेशी हो जाएगी। हम सही है। तो भाई अपना नंबर और कॉन्टैक्ट वगैरह बता दो। जी, जो नंबर है 03022233556। नाम? नाम अरहम नाम है मेरा।